ये देखो, मैंने रिंग्स पे से हटा के अब स्पिन पे कर दिया है, लेकिन स्पिन पे भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है। वॉशिंग मशीन बिल्कुल बंद हुआ पड़ा है, कोई आवाज़ नहीं आ रही है किसी चीज़ की, बिल्कुल साइलेंटली हो रखा है। ये देखो, साइलेंटली हो रखा है, साइलेंटली। ये देखो।